फ्रेंड्स, आज है 19 सितंबर 2019 और अभी हमें जाना फॉल मनाली। यस्टरडे मॉर्निंग हम लोग मनाली में हमने चेकिंग किया और कल फुल डे रेस्ट डे क्योंकि स्काई रात ड्राइव करी थी, फुल डे रेस्ट रहा। आज हम लोग निकले हैं यहाँ पे जाना फॉल्स, आप सामने देख सकते हो। जूम करता हूँ हल्का सा, आप ये देख सकते हो सामने। लोकेशन बहुत अच्छी है, यहाँ पे व्यूज बहुत अच्छे हैं। देख सकते हो बिल्कुल क्लिफ है, बिल्कुल स्टीप क्लिफ। और मेरे साथ है संजय, सोनू, संजीव शर्मा जी एंड राजेंद्र कुमार। वो लोग अभी वहाँ पे नहाने व्यस्त है। आप सामने देख सकते हो पाइन ट्रीज, बिल्कुल ग्रीन वैली, एकदम फुल लश ग्रीन वैली। और ये हमारी सामने हमारी महिंद्रा थार। ये एक ढाबा है यहाँ पे, कोई मनी राम ढाबा, लोकल फूड। यहाँ फूड का भी अच्छा इंतजाम है, आपको हर टाइप का खाना मिल जाएगा, यहाँ चाइनीज वगैरह सब मिल जाएगा, मोमोज वगैरह सब कुछ प्रोवाइड कर रहे हैं लोग। और कुछ बाइकर्स आए हैं, ये आई थिंक फॉरनर्स हैं, सामने बैठे हैं, बाइक्स में आए हैं। अभी मैं आपको क्लोज से दिखाता हूँ। जैसे फॉरनर्स बैठे हैं यहाँ पे। ये हमारे शर्मा जी, ये हमारे संजय जी नहाते हुए, ये सोनू जी, ये भी मूड में नहाने के। और ये बनियान में बैठे हैं राजू, और ये हमारे संजीव, इनका ही मूड नहीं है नहाने का आज। पानी बहुत ठंडा है। और ये हमारे संजय जी, ये सबसे आज जोश में है। और सामने आप देखते कॉल, बहुत प्रेशर है इसके पानी में और बहुत सुपर चिल्ड पानी है। तो मेरी हिम्मत तो नहीं हो रही कि मैं नहाऊँ इसमें, बट हमारे कुछ एडवेंचरस दोस्त हैं, ये नहाने में लगेगा। आप शोर सुन सकते हो इसका, कॉल का। Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. through the highways
till my shadow turns to sun rays. And